महानदीर उपरमुंड अंचल लगातार वर्षा हेउथिबारु हीराकुद जलभंडार को पानीर आगमन बढ़ी चली। बुधवार सकाळ 9टा सुधा हीराकुद जलभंडार जलस्तर 661.23 फुट रहिला। वर्तमान प्रति सेकेंड रे प्राय 2,62,755 क्यूसेक पानी जलभंडार को प्रवेश करुवा बेले 30,044 क्यूसेक पानी छड़ा जाउछि। जलस्तर को नियंत्रण में रखा और डैम्र सुरक्षा को दृष्टि रखी बन्या जल छाड़ा को निष्पत्ति नियाको नहीं महानदीर तलमुंड जिला प्रशासन को पूर्व सूचना दी जाइए। नदीकूल और तलिया अंचल रोकुवा लोकों को सतर्क रहा बन्या जल छड़ा समय महानदी किंबा यार शाखा नदी को न जावाई परामर्श दी जाइए। अधिकारी मानक कहवानुसार आगामी दिन में वर्षा एवं जलभंडार को पानीर आगमन को देखि परवर्ती समय केते पानी छड़ा जिवो सेने निष्पत्ति नियाजिवो। स्थिति उपरे 24 घंटा धरी नजर रखाଯାଉଛି। हीराकुदरू प्रति वर्ष मौसुमी वर्षा समय बन्या जल छड़ा जाए। यह जलभंडार जलस्तर को संतुलित रखा सह तलमुंडरे थिबा लोकों को सुरक्षा पाई जरूरी अटे। ब्यूरो रिपोर्ट NNS ODIA।